इस लड़की का स्केटिंग चलाने के दौरान एक्सीडेंट हो जाता है तो उसे तुरंत एम्बुलेंस से अस्पताल ले जाया जाता है। तो वहां डॉक्टर इसका इलाज कैसे करेंगे, आइए एनिमेशन से जानते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप पैसों से ज्यादा अपनी मां से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर देना। एक्सीडेंट से इस लड़की का हाथ पूरी तरह से जख्मी हो जाता है और कीड़े लग जाते हैं। तो डॉक्टर सबसे पहले मेडिकल चिमटी से सारे कीड़ों को बारी बारी से निकाल लेते हैं, फिर घाव को चक्कू से काट लेते हैं। उसके बाद वहां असरदार स्प्रे मारकर सारे कीड़ों को साफ कर देते हैं। फिर लेजर ट्रीटमेंट से सारे गंदे भाग को सुखा देते हैं। उसके बाद कटे हुए भाग में टाके लगाकर वहां एलोवेरा पत्ते को लगा देते हैं, जिससे हाथ पूरी तरह ठीक हो जाता है।